सीखा है। और इन्हीं के पास पिछले हफ्ते। और आप भी आगे ऐसे सामान लेके ले हो। जो होगा देखी जाएगी। अभी आप जबकि जो कर रहे हैं ना कार्रवाई, ये आप ही कर रहे हो। आपके दिल में ये नहीं रहेगा कि मैं आधा मतलब ऑपरेट कर रहा हूँ। जब अनकंट्रोल होगा तब मैं करूँगा कुछ। यहाँ से हल्का सा देख लो, मेरे तरफ आने में थोड़ा सा काटो उधर। लाओ मेरे तरफ फटाफट, लाओ फटाफट। जब गाड़ी झटके लेने लगती है ना, जब पता चल जाता है कि कहीं स्लो में अगर चौथा लग गया है तो गाड़ी झटके ले रही है। ये झटके वाली गाड़ी भी लाए हो। उल्टा ये गाड़ी सुबह से मैं कितनी बार चलाया। हाँ, हमें अच्छी लगी उल्टा ये गाड़ी। हाँ नहीं, कल वाली गाड़ी से आराम है इसमें बैठने पे। कल वाली तो मेरी हाइट है ना भैया, तो कल की मुझे पता है ये चीज मेरे पैरों पे आ गया था, तो मुझसे नहीं चलाते फिर। यहाँ हॉर्न भी देना है।